हाय गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल प्रिंसेस रागनी चौहान ब्लॉग। आपका स्वागत है मेरे इस न्यू ब्लॉग में। तो आज का वीडियो होगा गाइस जाना स्पेशल। तो वैसे मैं जाना की बुआ हूँ, तो बुआ भी माँ बराबर ही होती है। बुआ भी माँ जितनी ही अपने बच्चे को प्यार करती है। तो गाइस मैं आज अपनी भाभी से और मम्मी से सीखकर आपके साथ शेयर करूंगी कि बच्चे को बर्प कैसे कराया जाए, यानी बच्चे को दूध पिलाने के बाद बर्पिंग कैसे डकार कैसे दिलाई जाए। तो इसको इंग्लिश में बर्पिंग कहते हैं कि बर्प कैसे कराया जाए, और हिंदी में कहते हैं कि डकार बच्चे को कैसे कराई जाए। तो गाइस मेरे कुछ टिप्स हैं जो मैंने अपनी मम्मी और भाभी से सीखे हैं और कुछ यूट्यूब से भी सीखे हैं। तो बच्चे को ये बर्प कैसे कराया जाए वो ही मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। गाइस मैं ये बताना चाहूंगी पहले, सबसे पहले कि बच्चे को डकार क्यों दिलानी चाहिए, उसके क्या ही रीजन है। जैसे कि हम बड़े लोग हैं, हम अपनी तो खाने के बाद हम अपनी डाइजेशन का ध्यान रखते हैं कि खाना कैसे पचाए। उसी तरीके बच्चे भी उनको जब दूध वगैरह पिलाते हैं, उनको फीड वगैरह कराते हैं, तो उसके बाद भी उनको बच्चे को किस तरीके से उनका खाना पचाया जाए और किस तरीके से उनका डाइजेस्ट वगैरह कराया जाए। तो इस बातों का भी ध्यान हमें रखना चाहिए, क्योंकि बच्चा तो छोटा होता है, वो खुद नहीं बोलेगा। तो इस बात का हमें पूरी तरह ध्यान रखना चाहिए। से नवजात शिशु को डकार दिलाने से पेट में फंसी हवा बाहर निकलती है और उसे राहत मिलती है। डकार दिलाना बच्चे के दिनचर्या का एक अहम हिस्सा है। अच्छा, तो उसके साथ ही गाइस बच्चे को डकार दिलाने की कई और वजह है। जब बच्चा दूध पीता है तो हवा निकल लेता है। इस हवा से पेट फूल जाता है और बच्चा असहज महसूस करता है। डकार दिलाने से पेट दर्द और बेचैनी कम होती है। डकार दिलाने से बच्चे को थूकने से भी बचाव मिलता है। अब मैं आपके साथ थोड़े बहुत डकार दिलाने के तरीके शेयर करूंगी गाइस। तो गाइस भाभी ने जाना को दूध पिला दिया था, फीड करा दिया था। तो आप देख सकते हो मेरी जाना कितनी क्यूट सी लग रही है। तो गाइस सबसे पहला स्टेप है जो बच्चे को उठाने का होता है। तो सबसे पहले स्टेप में बच्चे को केयरफुली उठाया जाए और अपने शोल्डर पर इस तरीके से रखा जाए कि बच्चे का पेट भी ना बीचे ना मुंह बीचे, मतलब उसका मुंह का और उसके पेट का केयरफुली ध्यान रखना चाहिए। और इस तरीके से टैप टैप ना करके बल्कि हल्के हल्के हाथ से सहलाना चाहिए, इस तरीके से जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। इस तरीके से बच्चे को डकार लेने में काफ़ी आसानी मिलती है, आप देख सकते हो। तो गाइस सेकेंड स्टेप ये है कि बच्चे को डकार दिलाने के लिए आप या इस तरीके का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बच्चे को अपनी टांगें फैलाकर इस तरीके से बिठाएं और बच्चे को इस तरीके से नेक के थ्रू पकड़ें और इसकी कमर को इस तरीके से सहलाएं। तो गाइस इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि बच्चा बहुत ही कोमल और नाजुक होता है, तो बिल्कुल भी ढीला नहीं छोड़ना चाहिए। बच्चे को इस तरीके से पकड़ के सहलाना चाहिए। इस तरीके से भी डकार लेने में बच्चे को आसानी मिलती है। तो गाइस अब मैं बताऊंगी आपको तीसरा तरीका या थर्ड स्टेप कि बच्चे को किस तरीके से तीसरे तरीके से डकार दिलाई जा सकती है। इस तरीके से अपने पैर पूरी तरह फैला लें और बच्चे को इस तरीके से अपनी टांगों पर लिटा दें और बच्चे को इस तरीके से उसकी कमर पे इस तरीके से हाथ से लाएं ताकि बच्चे को आराम महसूस हो और बच्चा अच्छे से डकार ले लें। तो गाइस चौथा तरीका मैं बताती हूँ बच्चे को किस तरीके से बर्फिंग कराई जाए, डकार दिलाई जाए। चौथे तरीके में बच्चे को केयरफुली उठा के अपने शोल्डर से इस तरीके से लगाएं और हल्के हल्के हाथों से सहलाएं। अगर बच्चा डकार नहीं ले पा रहा तो केयरफुली खुद खड़े होकर इस तरीके से टहलते हुए बच्चे को डकार दिलाएं, हल्के हल्के धीरे हाथ से और धीरे धीरे चल के, और 10-15 मिनट का ध्यान रखा जाए और बच्चे की डकार की आवाज़ सुनी जाए।
तो गाइस इसके साथ साथ एक सवाल ये भी है कि बच्चों को डकार कब तक दिलानी चाहिए, मतलब न्यूबॉर्न बेबी से लेकर उसे कितने महीने तक बच्चों को डकार दिलानी चाहिए। तो गाइस कुछ कुछ बच्चों को न्यूबॉर्न बेबी को 2 से 3 महीने तक डकार दिलानी चाहिए, और कुछ बच्चों को 6 महीने तक का जो समय होता है, 6 महीने तक के जो बच्चे होते हैं उन सभी को डकार दिलानी बहुत जरूरी होती है। तो आई होप गाइस आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।